યુટ્યુબર કીર્તિ પટેલ કે જેઓ પોતાની ખરાબ ટીક્કા ટિપ્પણીઓથી ખૂબ પ્રસિદ્ધ થયા છે થોડાક સમય પહેલા સુરતમાં બિલ્ડર પાસે બે કરોડ રૂપિયાની ખંડણી માંગવાના કેસમાં ધરપકડ કરી તેમને જેલમાં ધકેલવામાં આવ્યા હતા તેમણે રાજદીપસિંહથી લઈને ખજૂરભાઈને ટાર્ગેટ બનાવ્યા છે તો આજે આપણા વિડીયોમાં જાણીશું કે યુટ્યુબર કીર્તિ પટેલ પર ભૂતકાળમાં કયા કેસો થયેલા છે નમસ્કાર જમાવટ સાથે હું છું પાર્થ જે લોકો સતત આખો દિવસ યુટ્યુબ અને ઇન્સ્ટાગ્રામ વાપરતા હોય તે લોકો માટે કીર્તિ પટેલ અજાણ્યું નામ નથી થોડાક સમય પહેલાં કીર્તિ પટેલની સુરતમાં બિલ્ડર પાસેથી બે કરોડ રૂપિયાની ખંડણી માંગવાના કેસમાં ધરપકડ કરી તેમને જેલમાં ધકેલવામાં આવ્યા હતા તે સમયે તેમના હસતા વિડીયો સોશિયલ મીડિયા પર ખૂબ વાયરલ થયા હતા હવે જાણીએ કે યુટ્યુબર કીર્તિ પર ભૂતકાળમાં કયા કેસો થયેલા છે તો સૌપ્રથમ વાત કરીએ માણસા પોલીસ સ્ટેશનમાં પ્રોહિબિશનનો ગુનો દાખલ થયેલો છે બે હાજર ઓગણીસ માં અમરેલીમાં ધાક ધમકીનો કેસ દાખલ થયેલો છે આ પછી બે હાજર વીસ ના વર્ષમાં સુરતના પુણામાં હત્યાના પ્રયાસનો કેસ દાખલ થયેલો છે આ પછી તે જ વર્ષમાં બે હાજર થયેલો છે બે પાટણમાં મારામારીનો કેસ દાખલ થયેલો છે જૂનાગઢના ભેસાણમાં રાયટીનો કેસ દાખલ થયેલો છે બે હાજર બાવીસ અને ત્રેવીસ માં અમદાવાદના વસ્ત્રાપુરમાં ખંડણી બદનક્ષી અને મારામારીનો કેસ બે હાજર ચોવીસ માં બદનક્ષી અને ખંડણીનો કેસ દાખલ થયેલો છે આમ યુટ્યુબર કીર્તિ પટેલ પર કેસોની વણઝાર છે વાત કરીએ

કેટલાય જાણીતા ચહેરાઓને ટાર્ગેટ બનાવ્યા છે વાત કરીએ સુરતના ખંડણીવાળા કેસમાં તો 18મી જૂન 2025 ના રોજ સાંજે કીર્તિ પટેલને કોર્ટમાં રજૂ કરવામાં આવ્યા હતા કાપોદ્રા પોલીસ દ્વારા 3 દિવસના રિમાન્ડની માંગ કરવામાં આવી હતી જો કે કોર્ટ દ્વારા આ માંગને નામંજૂર કરવામાં આવી હતી ને હવે તેમને જ્યુડિશિયલ કસ્ટડીના ભાગરૂપે લાજપુર જેલમાં મોકલવાનો હુકમ થયો છે તો આ મામલે થોડાક સમય પહેલા પોલીસની પ્રતિક્રિયા સામે આવી હતી આવો જાણીએ તેમણે શું કહ્યું છે तारीख दो छः दो हज़ार चौबीस को कापोदरा पुलिस स्टेशन के विस्तार में एक एफ आई आर दर्ज हुआ जिसका अंडर सेक्शन थ्री एटी सिक्स थ्री एटी नाइन फाइव हंड्रेड फोर फाइव जीरो सिक्स टू थ्री ट्वेंटी एट फाइव जीरो सेवन वन ट्वेंटी बी ऑफ आई पी सी सिक्सटी सिक्स ई एंड सिक्सटी सेवन ऑफ आई टी एक्ट के तहत एक एफ आई आर दर्ज हुआ इसमें टोटल पांच से ज़्यादा आरोपी थे इसमें एक आरोपी कीर्तिबेन डॉटर ऑफ रंचोड़ भाई अडालजा रेजिडेंट इनका पर्वत पाटिया सूरत है ये एबस्कॉन्डर थी पिछले दस महीने से और सेक्शन सेवेंटी ऑफ सीआरपीसी के तहत एक वारंट ऑफ अरेस्ट इशू किया गया था ऑनरेबल कोर्ट के द्वारा ऑनरेबल कोर्ट के डिसीजन को ध्यान में रखते हुए हमने यहाँ पे एक टीम बनाई जिसमें एल की टीम कापोदरा पुलिस स्टेशन की टीम साथ ही साथ हमें ये टेक्निकल और ह्यूमन इंटेलिजेंस से पता चला कि ये इनका लोकेशन जो है ये प्रेजेंटली अहमदाबाद के सरखेज विस्तार में आ रहा है तो सरखेज पुलिस स्टेशन के जो लोकल स्टाफ हैं और जोन सेवन अहमदाबाद शिवम वर्मा उनका सपोर्ट लेके हमने काफ़ी वर्कआउट करने के बाद इनको सरखेज पुलिस स्टेशन के विस्तार से अहमदाबाद से इनको पकड़ा है और अभी हम इनको ऑनरेबल कोर्ट के पास लेके जाएंगे और अपने जो हम हमारे जो पुरावा है वो सारे रजू करेंगे और फिर ऑनरेबल कोर्ट डिसाइड करेगी कि आगे कार्रवाई क्या होगी साथ ही साथ मैं ये भी बताना चाहूँगा कि कीर्तिबेन के अगेंस्ट में और भी काफ़ी सारी फरियादें और कंप्लेंट्स हैं उनमें हमारे पास लैंड ग्रैबिंग और एक्सटॉर्शन की फरियादें भी हैं और उनमें भी उनका स्टेटमेंट हम रिकॉर्ड करेंगे और आगे कार्यवाही हम करेंगे तो अभी जो गुना है और इसमें टोटल पांच आरोपी है और एक अननोन भी है किस तरह से उनको फसाया गया था इनको ब्लैकमेल फोन के थ्रू और इंस्टाग्राम अकाउंट के थ्रू किया गया था और आगे की डिटेल्स जो है हम कोर्ट के साथ शेयर मांगी थी टोटल जो खंडनी मांगी थी इसका रकम अभी हम डिस्क्लोज नहीं कर रहे हैं अब आप आपको पूरा डिटेल शेयर करें सर ये दस महीने के ट्राइ में कृति पटेल कहाँ कहाँ गई आ, दस महीने के दौरान में इनका मोबाइल जो है वो कॉन्स्टेंटली अलग अलग लोकेशन पे आ रहा था गुजरात के अलग अलग लोकेशंस पे लेकिन आ, आ, कोई भी परफेक्ट लोकेशन नहीं आने की वजह से इनको हम अरेस्ट नहीं कर पा रहे थे साथ ही साथ जो आईपी एड्रेस है ये बार बार चेंज हो रहा था और इनका जो फ़ोन है वो भी बार बार स्विच ऑफ होकर अलग अलग मोबाइल नंबर और अलग अलग सिम कार्ड से यूज़ हो रहा था हमने आई एड्रेस ट्रैक करके और जो इंस्टाग्राम और बाकी लोगों से कोऑर्डिनेट करके उनके नोडल ऑफिसर से कोऑर्डिनेट करके हमने ये लोकेशन निकलाया निकलवाया और इसमें हमने साइबर एक्सपर्ट्स का भी इस्तेमाल किया और उसके साथ ही हमने इनको पकड़ा है सर इसका बैकग्राउंड क्या है और काम धंधा क्या करती है ये इनके मोर देन वन बिलियन फॉलोअर्स हैं इंस्टाग्राम पे और आ, ये सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर है सर ऐसा बोल सकते हैं कि एक के बाद एक फरियाद दर्ज हुई है तो खासा भी हो सकता है कि इनकी तरह के लिए ये हमें इन डेप्थ स्टडी करना पड़ेगा कि पासा प्रपोजल के लिए इनके अगेंस्ट में जो जरूरी पुरावा है वो है कि नहीं अगर इनके अगेंस्ट में जरूरी पुरावा हमें मिलते हैं तो जरूर हम किसी को हम स्पेशल ट्रीटमेंट हम देने के मूड में नहीं है सर कई लोगों को ब्लैकमेल किया है तो क्या अपील रहेगी आपकी उन फरियादियों को पुर पुलिस के पास आने कोई भी फरियादी आपको अगर ऐसा लगता है कि आपको किसी ने एक्सटॉशन किया है किसी ने हनी ट्रैप किया है अगर आप कोई भी आपको सोशल मीडिया के दबाव में डाल के आपको ये सोच रहा है कि वो आ, कहीं पे भी आपको ब्लैकमेल करेगा तो आप ये गलत बात है और आईपीसी और बीएनएस की धाराओं के तहत आप पे जो आरोपी है उस पर कड़क कार्रवाई होगी और पुलिस आपको अपील करती है कि आप पुलिस स्टेशन में आए दें और आप डीसीपी ऑफिस भी आ सकते हैं ए ऑफिस भी आ सकते हैं और फरियाद दे सकते हैं और साथ में पुलिस पे कड़क से कड़क कार्रवाई करेगी ज़ोन विस्तार में अलग -अलग स्टेशन्स में अलग-अलग पुलिस अर्जियां हैं की एक अर्जी है और एक लैंड ओल्ड तो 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 वो? वो एज कपल है उनमें उनका जमीन को उनका जो मकान है उनको हड़पने की मतलब साजिश की है ऐसा करके हमारे पास एक फरियाद है हम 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 ऐसा नहीं नहीं बोल रहे हैं कि सामने कीर्ति पटेल गिल्टी और ये काम हमारा नहीं है, ये काम काम हमारा है है कोर्ट का है, बट हम इसमें तपास करने के लिए जरूर जनाओ जो तुमने यूट्यूब पर जो रहा तो सब्सक्राइब करो जो तुमने इंस्टाग्राम फेसबुक पर जो रहा तो फॉलो करो नमस्कार